कविता हल्दीघाटी, कविवर श्याम नारायण पांडे। दशम सर्ग। नाना तरुवेली लतामय, पर्वत पर निर्जन वन था। निशिवस्ती थी झुरमुट में, वह इतना घोर सघन था। पत्तों से छन छन कर थी आती दिनकर की लेखा। वह भूतल पर बनती थी पतली सी स्वर्णिम रेखा। लोनी लोनी लतिका पर अविराम कुसुम खिलते थे। बहता था मारुत तरुदल, धीरे धीरे हिलते थे। नीलम पल्लव की छवि से थी ललित मंजरी काया। सोती थी तृणशैया पर कोमल रसाल की छाया। मधु पिला पिला तरु तरु को थी बना रही मतवाला। मधु स्नेह वलित बाला सी थी नव मधुप की माला। खिलती शिरीष की कलियां, संगीत मधुर झुनझुन झुनझुन। तरु मिसवन झूम रहा था, खगकुल स्वर लहरी सुन सुन। माँ झूला झूल रही थी नीमों के मृद झूलों पर। बलिदान गान गाते थे मधुकर बैठे फूलों पर। थी नवदल की हरियाली, वटछाया मोद भरी थी। नव अरुण अरुण गोंदों से पीपल की गोद भरी थी। कमनीय कुसुम खिल खिल कर टहनी पर झूल रहे थे। खग बैठे थे मनमारे, सेमल तरु फूल रहे थे। इस तरह अनेक विटप थे, थी सुमन सुरभि की माया। उस सुकुमार प्रकृति ने जिनकी थी रची मनोहर काया। बादल ने उसको सींचा, दिनकर करने गर्मी दी। धीरे धीरे सहलाकर मारुत ने जीवन श्री दी। मीठे मीठे फल खाते शाखा मृग खाखा पर थे। शक देख देख होता था वे वानर थे, वानर थे। फल कुतर कुतर खाती थी तरु पर बैठी गिलहरियाँ। पंचम स्वर में गा उठती रह रह कर वन की परियाँ। चह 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 फुदक फुदक कर डाली से उस डाली पर। गाते थे पक्षी होकर न्योछावर वनमाली पर। चरकर पंगुराती माँ को देसिंग ढकेल रहे थे। कोमल कोमल घासों पर वृक्षों ने खेल रहे थे। अधखुले नयन हरिणी के मृदुकाय हरिण खुजलाते। झाड़ी में उलझ उलझ कर 12 सिंगे झुझलाते। वनधेनु दूध पीते थे लेरू दूम हिला हिला कर। माँ उनको चाट रही थी तन से तन मिला मिला कर। चीते नन्हे सुसुलेले चलते मंथर चालों से। क्रीड़ा करते थे नाहर से अपने लघु लघु बालों से। झरनों पर पानी लेकर गज छिड़क रहे मतवाले। मानो जल बरस रहे हों सावन घन काले काले। भौंसे भू खोद रहे थे आ नहा नहा नालों से। थे केली भील भी करते भालों से करवालों से। नवहरी हरी दूबों पर बैठा था भीलों का दल। निर्मल समीप ही निर्झर बहता था कल कल छल छल। लेसा चरमान शिविर से निर्झर के तीरे तीरे। अनिमेष देखता आया वन की छवि धीरे धीरे। उसने भीलों को देखा, उसको देखा भीलों ने। तन में बिजली सी दौड़ी मन लगा भयावह होने। शोणितमय कर देने को वन विधि बलिदानों से। भीलों ने भाले ताने असी निकल पड़ी म्यानों से। जय जय केसरिया बाना, जय एक लिंग की बोले। जय महादेव की ध्वनि से पर्वत के कण कण डोले। ललकार मान को घोरा, ललकार मान को घेरा। हथकड़ी पिना देने को तरकस से तीर निकाले। अरसे लोहा लेने को बैरी को मिट जाने में अब थी क्षण भर की देरी। तब तक बज उठी अचानक राणा प्रताप की भेरी। वह अपनी लघु सेना ले मस्ती से घूम रहा था। रणभेरी बजा बजा कर दीवाना झूम रहा था। लेकर केसरिया झंडा वह वीर गान गाता था। पीछे सेना दोहराती सारा वन था हराता। गाकर जब आंखें फेरी देखा हरि को बंधन में। विस्मय चिंता की ज्वाला भपकी राणा के मन में। लज्जा का बोझ सिर पर, लज्जा का बोझा सिर पर। नतमस्तक अभिमानी था राणा को देखा अचानक। वैरी पानी पानी था, दौड़ा अपने हाथों से जाकर हरिबंधन खोला। वह वीर प्रति नरनाहर विस्मित भीलों से बोला। मेवाड़ देश के भीलों, यह मानव धर्म नहीं है। जन्नी सपूत रणकोविद योद्धा का कर्म नहीं है। हरि को भी धोखा देना शूरों की रीति नहीं है। छल से उनको वश करना यह मेरी नीति नहीं है। अब से भी झुक झुक कर तुम सत्कार समेत विदा दो। कर क्षमा याचना इनको गलहार समेत विदा दो। आदेश मान भीलों ने सादर की मान विदाई। ले चला घटा पीड़ा की जो थी उर्नब पर छाई। भीलों से बातें करता सेना का व्यूह बनाकर। राणा भी चला शिविर को अपना गौरव दिखलाकर। था मान सोचता दुख देता भीलों का अत्याचार मुझे। अब कल तक चमकानी होगी वह बिजली सी तलवार मुझे। है कृपा भार से
है कृपा भार से दबा रहा राणा का मृदु व्यवहार मुझे। कल मेरी भयत बजेगी ही, रण विजय मिले या हार मुझे। दशम सर्ग संपूर्ण।